शीत दिने शिशु मानकर बहुत प्रकार काश होता है आम ताको इग्नोर करवानी आसतु आम मैंने जाना पिलांकर काशर प्रकारभेद विषय में नॉर्मली जिते काश सांगे आमर नाकरू पानी आसी था आखिरू पानी आसी था कि ज्वर होता है कि तंटी दरज होता है तो मोस्टली यही प्रकार काशटा इन्फेक्टिव काश जदि गोटे थर रे गोटे शिशुटी 10 ରୁ 12 थर लेखे काशुची मोस्टली छातीर इन्फेक्शन को दर्शाए जदि गोटे थर रे शिशुटी गोटे 2 थर 3 थर काशुची ताले आम तंटी इन्फेक्शन को दर्शाए अपर एंड लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को डिफरेंस करता है जदि काश सांगे आम शिशुर ज्वर थंडा नाही कि नाकरू पानी नुह मोस्टली गोटे एलर्जिक काश को दर्शाए फॉर मोर इन्फॉर्मेशन फॉलो नाभियम हेल्थ केयर।